Hi everyone, hope you all are doing good. So guys, Jigyasa this side and today we're gonna talk about hiccups. Hiccups means हिचकी. So guys, हिचकी हमें कहीं पर भी किसी भी टाइम कैसे भी बस आने लग जाती है and it was like really irritated कि हमें बस लगता है कि यार जल्दी से बंद हो। वो कभी कभार एक बहुत ऑकवर्ड सिचुएशन भी हो जाती है बिकॉज हम सपोज अगर किसी वेडिंग में है, किसी पार्टी में है, कहीं पर भी है और हमें हिचकी आने लग जाए एंड वी वर लाइक इन 4 पीपल अराउंड एंड वहाँ पर हमें हो रहा है ओ सॉरी मैं पानी पी कर आई तो वो बहुत ज़्यादा एम्बैरसिंग मोमेंट हो जाता है. So don't worry about that. I will let you know how to stop itchy in just 10 seconds. Yeah, so we'll start and we'll see that how to stop itchy in 10 seconds. So what you have to do is first take deep breath. Like आपको लंबी सांस लेनी है और उसको होल्ड करके रखना है, उसको रोक के रखना है. उसके बाद आपको काउंट करना है अप टू 10. लाइक उल्टा गिनना है 10 से 1 तक. ओके, लाइक और उसके बाद अपनी ब्रीथ रिलीज करनी है. जैसे ही आप अपनी ब्रीथ रिलीज करोगे, आप अपनी सांस छोड़ोगे, हिचकी गायब हो जाएगी. तो आप ऐसे 10 सेकेंड के अंदर अंदर अपनी हिचकी को बंद कर सकते हो. प्लीज़ ज़रूर करके देखना एंड यू विल सी द रिजल्ट्स. सीरियसली यू विल सी द रिजल्ट्स. और ऐसी और वीडियोस देखने के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दो, ये वीडियो लाइक कर दो, कमेंट करके बताना कि सच्ची में हुआ था या नहीं हुआ था, और मेरी वीडियो भी शेयर कर देना. बाय बाय.